जिस ट्रक को देख रहे हैं इसे स्पेशली आग बुझाने के लिए बनाया गया है, जो कि नॉर्मल फायर फाइटर्स की गाड़ियों की तरह नहीं है, जो चीजों के जलकर खाक होने के बाद पहुंचती हैं। ये वो बेहतरीन ट्रक है जो आग लगते ही फौरन तेज रफ्तार से उस जगह पहुंच जाता है। इसे ऐसे बनाया गया है कि इसके सामने कोई भी चीज आ जाए, फिर चाहे वो गाड़ियां हो या कोई दरख्त, ये इन्हें कुचलता हुआ आगे बढ़ता जाता है। अपने सामने आने वाली हर एक चीज को ये ट्रक तबाह कर देता है। इस ट्रक के अंदर पानी भरने की बहुत जगह है, जिसमें 2000 गैलन पानी भरा जा सकता है।